अरे सुनो तो, घनी जंगल के खुले मैदान में अचानक एक नीला सियार आकर खड़ा हो गया। उसका रंग इतना चमकीला था कि हिरन और हाथी उसे देखकर बिल्कुल जम गए, जैसे किसी ने उन्हें जादू से रोक दिया हो। वो नीला सियार चट्टान पर उछलकर चढ़ गया और ऊपर से सबको घूरने लगा, जैसे कोई बड़ा राजा हो। बेचारे छोटे हिरन सोचने लगे कि कहीं ये सचमुच आसमान से आया कोई अद्भुत प्राणी तो नहीं। फिर उसने गहरी आवाज बनाकर कहा कि मैं तुम्हारा दिव्य राजा हूँ, अब से जंगल में वही होगा जो मैं कहूँगा। और खुले मैदान में ऐसा सन्नाटा छा गया कि पत्तों की सरसराहट भी सुनाई देने लगी। सोचो जरा, इसी जंगल में पहले हिरन खुशी से दौड़ते थे और हाथी नदी किनारे पानी उछालते थे। सब मिलकर हंसते खेलते थे, इसलिए ये नया डर उनके लिए बिल्कुल अनजान था। नदी किनारे एक बूढ़ा कछुआ रहता था। वो धीमे चलता था, पर दिमाग उसका बहुत तेज था, इसलिए जंगल के जानवर जब भी उलझन में पड़ते सीधे उसी के पास पहुंच जाते थे। बूढ़ा कछुआ मुस्कुराकर कहता था कि ताकत सिर्फ शरीर में नहीं होती, असली ताकत समझदारी में छिपी रहती है। और ये बात हिरन और हाथी अपने दिल में सहेज कर रखते थे। जब नीले सियार के अजीब आदेश बढ़ने लगे तो डरे हुए हिरन और हाथी नदी किनारे कछुए के पास दौड़े। उन्होंने कांपती आवाज में सब बताया और उम्मीद भरी आंखों से उसकी ओर देखने लगे। उधर नीला सियार रोज ऊंची चट्टान पर बैठ जाता और बड़े घमंड से जंगल के जानवरों को आदेश सुनाता। उसका नीला शरीर धूप में चमकता तो सबका डर और भी बढ़ जाता। उसने कहा कि हिरन फल लाएं और हाथी पानी भरे, सब मिलकर मेरे लिए खास भोजन तैयार करें, क्योंकि वो खुद को दिव्य राजा बताकर आराम और सम्मान दोनों चाहता था। खुले मैदान में जानवर आपस में फुसफुसाते, कोई खुलकर कुछ नहीं कहता, क्योंकि उन्हें लगता था कि अगर नीले सियार को नाराज किया तो शायद कोई मुसीबत आ जाएगी। बूढ़ा कछुआ चुपचाप उसे देखता रहा। उसने गौर किया कि उसकी चाल बिल्कुल साधारण सियार जैसी है, और तब उसके मन में एक छोटी सी समझदारी की चिंगारी चमकी। कछुआ नदी किनारे बैठकर सोचने लगा कि रंग बदल जाने से आदत ही नहीं बदलती, और जो घमंड करता है वो कभी न कभी खुद अपनी गलती कर बैठता है। दिन बीतते गए और जंगल का खुला मैदान उदास सा लगने लगा। हिरन कम हंसते और हाथी धीरे चलते, क्योंकि सबके दिल पर नीले सियार का डर बैठ गया था। जैसे ही वो चट्टान पर दिखाई देता सब चौंक जाते। कोई ऊंची आवाज में बात भी नहीं करता, क्योंकि सबको लगता था कि उसका गुस्सा किसी तूफान जैसा होगा। जहाँ कभी खेल होता था वही खुला मैदान अब भारी लगने लगा। हवा भी जैसे धीरे चलती थी, क्योंकि झूठे राजा का घमंड सबकी खुशी पर छाया हुआ था। ये सब देखकर बूढ़े कछुए ने मन में ठान लिया कि अब समय आ गया है सच सामने लाने का, क्योंकि डर को जितनी देर बढ़ने दिया जाए वो उतना ही बड़ा बन जाता है। नदी किनारे बैठकर कछुआ गहराई से सोचने लगा। उसे याद आया कि सियार अपनी हुआ हुआ की आवाज़ रोक नहीं पाते, और यही बात इस नीले सियार की असली कमजोरी बन सकती है। पास के जंगल में सियारों का झुंड रात में जोर से हुआ करता था। चांदनी रात में उनकी आवाज़ दूर तक गूंजती थी, और कोई भी सियार उसे सुनकर चुप नहीं रह सकता था। बूढ़े कछुए ने हिरन और हाथी को बुलाकर समझाया कि सबको चांदनी रात में खुले मैदान में इकट्ठा होना है, ताकि नीला सियार खुद ही अपनी असली आवाज में बोल पड़े। जानवर थोड़े डरे हुए थे, पर उन्होंने हाँ में सिर हिलाया, क्योंकि उन्हें कछुए की बुद्धि पर भरोसा था, और उनके दिल में पहली बार डर से ज्यादा उम्मीद जागी। चांदनी रात आई और खुला मैदान चांद की रोशनी में चमक उठा। सभी जानवर नीले सियार के सामने खड़े थे, और उनके दिलों की धड़कनें जैसे एक साथ सुनाई दे रही थीं। बूढ़े कछुए ने मीठी आवाज में कहा कि हम अपने दिव्य राजा के सम्मान में उत्सव मनाना चाहते हैं, ताकि पूरा जंगल आपकी महिमा गाए। और ये सुनकर नीला सियार फूलकर कुप्पा हो गया। ऊंची चट्टान पर बैठा वो और भी अकड़ कर बैठ गया। उसे लगा कि अब तो सब सच में उसे राजा मानते हैं, और उसका घमंड आसमान से भी ऊंचा हो गया। तभी दूर रात के जंगल से सियारों का झुंड हुआ करने लगा। नीले सियार के कान खड़े हो गए, क्योंकि वो आवाज उसके दिल की पुरानी आदत को जगा रही थी। वो खुद को रोकना चाहता था, पर अचानक उसके मुंह से जोर की हुआ निकल गई। खुले मैदान में गूंज फैल गई, और जानवरों की आंखों में हैरानी चमक उठी। जैसे ही वो चिल्लाया वैसे ही बादल गरजे और बारिश शुरू हो गई। पानी की बूंदें उसके नीले शरीर पर गिरने लगी, और रंग बहकर जमीन पर नीली धारियों जैसा फैल गया। हिरन और हाथी ने देखा कि नीचे से भूरी खाल झलक रही है।
अब उन्हें समझ आ गया कि ये तो साधारण सियार है और उनका डर धीरे धीरे पिघलने लगा। जब सारा नीला रंग धुल गया तो वो छोटा सा साधारण सियार बनकर खड़ा था। जानवर पीछे हटे क्योंकि अब वे समझ चुके थे कि घमंड के पीछे सिर्फ झूठ छिपा था। शर्म से सिर झुकाए वो साधारण सियार जंगल के रास्ते भाग गया। अब कोई भी उसे दिव्य राजा नहीं कह रहा था, क्योंकि झूठ के सहारे पाया गया सम्मान बारिश की एक बूंद से भी जल्दी बह जाता है, और ये बात पूरे जंगल ने अपनी आंखों से देख ली थी। बूढ़े कछुए ने चांदनी रात में मुस्कुराकर हिरन और हाथी से कहा, बच्चों, याद रखो, जो अपनी पहचान छिपाकर घमंड करता है वो अंत में अकेला रह जाता है।